वाले पैर खराब है। भैया के पैर क्यों बना रहा खराब? पहले ब्लॉग बना रहा है क्या कर रहा है? ये इसलिए यार है भाई। ये अब अपना पीछे की डिश निकाल रहे हैं। क्या यार पैर, भैया के पैर खराब है। अंकल कब से काम कर रहे हो आप लगभग? अरे भैया अंकल जी कब से काम कर रहे हैं? अंकल जी को हो गए कम से कम 25-30 साल। ये देहरादून में एक बुलेट के लिए स्पेशल रॉयल इनफील्ड के लिए बाबू बुलेट सेंटर करके एक है, जहाँ पे मैं भी अभी आज पहली बार सर्विस करा रहा हूँ। देखते हैं। और बाकी तो मैं शोरूम में ही कराता था हमेशा। अंकल जी का काफ़ी अनएक्सपेक्ट कम से कम 20 से 25 साल हो गए इनको यहाँ पे काम करके। बाकी आगे